बदलते मौसम में कफ कोल्ड होना एक आम बात है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी ऐसी 4 रेमेडीज जो बहुत ही असरदार हैं और सिर्फ कहीं सुनी नहीं, ऐसी रेमेडीज जो बहुत लंबे समय से मेरी फैमिली में यूज की जा रही है। और साथ ही आपको बताऊंगी कि कौन सी रेमेडी आपको कब लेनी चाहिए, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। छोटी सी रसोई में मैं बबीता एक बार फिर से करती हूँ आपका स्वागत। मैं करती हूँ रेमेडीज का रिव्यू, तो कुछ भी गलत नहीं बताऊंगी। सबसे पहले मैं बात करूंगी चने की, जो मैं खुद इस्तेमाल करती हूँ। भुना हुआ चना आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। जो नमकीन वाला चना है वो खांसी जुकाम में बहुत फायदा करता है। मैं हमेशा अपने बच्चों को और खुद जब खांसी जुकाम की शुरुआत होती है उसी टाइम से चने खाना हम लोग शुरू कर देते हैं और ये आगे बहुत ज्यादा खराब कंडीशन में नहीं जाता है। 2 से 3 दिन तक जुकाम बहता है और वो खांसी में नहीं बदलता है और वो सही हो जाता है। तो शुरुआती दौर में आप चने ले सकते हो। और अगर आपको चने बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है तो आप सोने के वक्त 8 से 10 दाने चने के तवे पे गरम करके खा लो और उसके बाद आपको पानी नहीं पीना है, सीधे सो जाना है और कुल्ला भी नहीं करना है। उससे आपको बहुत आराम मिलेगा। एक बार ये तरीका ज़रूर अपनाना। अभी बात करते हैं हम दूसरे तरीके की। ये मेरी मम्मी यूज़ करती हैं। उनको जब 3 दिन तक जुकाम अच्छे से बह जाता है, उसके बाद जब खांसी होना शुरू होता है, उसमें वो बताशे लेती हैं। मीठे वाले बताशे आपने शायद कभी पहले नहीं सुना होगा, लेकिन वो अपनी खांसी उसी से सही करती हैं। यही उनका कफ सिरप है। जब वो सोने के लिए जाती हैं तो 2 बताशे खा लेती हैं और उसी से 3 दिन तक लगातार वो इसको करती हैं और 3 दिन में उनकी खांसी को आराम हो जाता है। कई बार जब बहुत ज़्यादा खांसी हो जाती है, वो कहीं चली जाती हैं, ऐसी कंडीशन में उनको बताशे नहीं मिलते हैं, तो तब भी चाहे उनको 1 हफ्ते तक ये बताशे रात में खा के सोना पड़े, वो खांसी अपने बतासों से ही सही करती हैं। एक बार आप ये तरीका भी अपना सकते हो। आपको रात में सोने के वक्त सिर्फ 1 या 2 बताशा खाना है। सिर्फ ध्यान ये रखना है कि आपको पानी नहीं पीना है और कुल्ला नहीं करना है, खाना है और सो जाना है। चने या बताशे आप दोनों में से कुछ भी ले रहे हो तो प्लीज पानी ना पिए, क्योंकि अगर आपने पानी पिया तो आपको खांसी ज़्यादा हो जाएगी। तो इस बात का खास ध्यान रखें कि आपको चने दिन में भी अगर आप खा रहे हो तो आधे घंटे तक पानी ना पिए चने खाने के बाद, आपका कितना भी गला सूखे। अभी बात कर लेते हैं तीसरे तरीके की, हनी और ब्लैक पेपर, जो मेरी सिस्टर इन लॉ काफ़ी समय से अपने बच्चों को दे रही हैं। काली मिर्च के पाउडर में 1 चम्मच शहद को मिक्स कर लेना है और फिर उसको कर लेना है हल्का गर्म और थोड़ा ठंडा करके बच्चे को या आप जिसको भी खांसी जुकाम हुआ है वो ले सकता है। इसको आप शुरुआती दौर में या बाद में भी आप इसको कभी भी ले सकते हो। ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है। मोस्टली घरों में हनी और काली मिर्च ली जाती है। अगर आप भी कफ कोल्ड के लिए ब्लैक पेपर और हनी लेते हैं तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जब आप इसको गर्म कर रहे हो तो गैस की फ्लेम आपकी कम होनी चाहिए और चमचे को थोड़ा ऊपर पकड़ कर ही इसको गर्म करें। और जब ये हल्का ठंडा हो जाए तब इसको ले सकते हैं। आप इसको दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। अगर आप सोने के वक्त इसको लेते हैं तो ये बहुत ही असरदार है। हनी और ब्लैक पेपर ज़रूरी नहीं कि आप कफ कोल्ड का वेट करो। आप जैसे ही सर्दियाँ शुरू होती हैं तब वैसे भी आप अपने बच्चों को शाम के समय हनी और ब्लैक पेपर दे सकते हो। भाई खांसी हो गई और कोई भी तरीका नहीं आजमाया और कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है तो आप ये तरीका ज़रूर अपनाइएगा। ये मेरी दीदी का तरीका है। 1 कप ले लेना है पानी और उसमें ऐड कर देना है 1 चम्मच अजवाइन और 1 चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा ऐड कर देना है इसमें नमक और इन सबको लो फ्लेम पर तब तक पकाना है जब तक कि ये 1/4 ना हो जाए। इसके लिए मुश्किल से 5 मिनट लगेंगे। ये आपको रात में सोने के वक्त लेना है और इसके बाद भी आपको पानी नहीं पीना है। ये सच में बहुत टेस्टी नहीं है। मेरी दीदी के पास हर चीज़ का काढ़ा है और जब कभी हम उनके चंगुल में फंस जाते हैं तो ये पीना भी पड़ता है और बहुत ही असरदार है। तो खांसी को उस कंडीशन तक आने ही मत दो कि आपको काढ़ा पीना पड़े। लेकिन आपकी खांसी बहुत ज़्यादा हो गई है तो आप ये काढ़ा ज़रूर बनाएं। एक बार में ही आपको असर ज़रूर दिखेगा। रात में बहुत आराम से सोओगे इसको पीने के बाद। इसको छान लेना है और हल्का गुनगुना ही पीना है, ठंडा करके इसको नहीं पीना है। अगर आप ज़्यादा पी सकते हो तो आप 1 गिलास पानी में भी इस काढ़े को बना सकते हो। ये 4 तरीके मैंने आपको बता दिए हैं, लेकिन मैं तो यही कहूँगी कि जैसे ही आपको लगे कि आपको जुकाम होने वाला है या हो गया है तो आप चने खाने शुरू कर दीजिए। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा तरीका है खांसी जुकाम से छुटकारा पाने का।
अगर बहुत ज़्यादा कंडीशन ख़राब हो गई है तो ये काढ़ा एक बार ज़रूर बनाकर पिएं, लेकिन कोशिश यही करें कि इस काढ़े तक आपको ना आना पड़े। अपना बहुत ध्यान रखिए और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं अपने चैनल पर करती हूँ रेमेडीज़ का रिव्यू और आपको बताती हूँ कि कौन सी रेमेडी सच में असरदार है। तो भाई अगर मैं शेयर कर रही हूँ तो मेरी रेमेडी सच में असरदार है, तो प्लीज़ अपना बहुत ध्यान रखिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।